मैं परफेक्ट नहीं हूँ, मैं गलती करता हूँ, कभी ओवर थिंक करता हूँ, कभी इमोशंस कंट्रोल नहीं होते, कभी लोगों को हर्ट भी कर देता हूँ और फिर खुद ही रिग्रेट करता हूँ। पर एक बात है, मैं फेक नहीं हूँ, जो हूँ जैसा हूँ सच हूँ। मैं सीख रहा हूँ, हर दिन थोड़ा बेटर बन रहा हूँ, क्योंकि परफेक्ट होना जरूरी नहीं, रियल होना जरूरी है। और शायद मेरी कमियां ही मुझे इंसान बनाती हैं।